स्वागत है आपका सेहत इज़ ऑन में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा एक ड्रॉप्स के बारे में जो खांसी के लिए कॉमनली यूज़ किया जाता है। दोस्तों ये बच्चों में बेबीज़ में दिया जाता है और इन्फेंट्स में दिया जाता है। दोस्तों याद रखिए कि डॉक्टर की पर्ची के बगैर, सलाह के बगैर ना यूज़ करें, बेहतर रहेगा। दोस्तों ये 47 रुपीज़ में आपको ड्रॉप्स मिल जाएंगी, मैकबेरी ड्रॉप्स। और ये आपको बच्चों की खांसी में और जो निमोनिया होता है वहाँ पर ट्रीट होती है। और ये आपको डोज डॉक्टर की सलाह के ही लेकर ही देना होगा दोस्तों। इससे आपका जो म्यूकोस होता है वो पिघल जाता है और सर्दी भी कम हो जाती है। लेकिन सर्दी के लिए अलग सी दवाई दी जाती है और इसके साथ एंटीबायोटिक भी ऐड किया जाता है। इसे 5 दिन से 7 दिन दिया जाता है, जो कि काफ़ी इफेक्टिव और अच्छे रिजल्ट्स देखने मिलते हैं दोस्तों। ओके, तो दोस्तों याद रखिए इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और बच्चों को पसंद आएगा। और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपको ये याद रखनी है कि कोई भी सिंपल सी दवाई हो, डॉक्टर की पर्ची और सलाह के बगैर ना खरीदें, बेहतर रहेगा। ओके, तो चलिए दोस्तों, थैंक यू सो मच। सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए हमारी इस वीडियो को। टेक केयर, बाय।